अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के सामने हक्का नूडल्स की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो चलिए आइए मिलकर हक्का नूडल्स बनाते हैं। मैंने इसमें चिली सॉस या चिली फ्लेक्स बिल्कुल नहीं डाले हैं क्योंकि मुझे स्पाइसी नहीं बनाना था। अगर आपको स्पाइसी चाहिए तो आप इसमें थोड़ी सी चिली सॉस, हॉट सॉस या चिली फ्लेक्स ऐड कर सकते हैं। तो चलिए आइए देखते हैं हक्का नूडल्स कैसे बनाएंगे। ये हक्का नूडल्स बनाने के लिए सबसे पहले हम नूडल्स बॉईल कर रहे हैं। ये जब बॉईल हो जाएंगे तो फिर मैं आपको बाकी चीज़ें बताती हूँ। ये नूडल्स अब बॉईल हो गए हैं। इसको हम ड्रेन करेंगे और अब हम इसमें थोड़ा सा ठंडा पानी डालेंगे और फिर दोबारा इसमें ठंडा पानी डालने के बाद फिर हम इसको तैयार करेंगे। ये हक्का नूडल्स के लिए मैंने नूडल्स बॉईल करके रख लिया है। ये 250 ग्राम्स का पैकेट था, मैंने पूरा बॉईल कर लिया है। इसमें आप सब्ज़ी जो डालना चाहें और जितनी डालना चाहें आप डाल सकते हैं, कम ज़्यादा ये आपके ऊपर है। ये मैंने 3 सब्जियां ली हैं। ये कैबेज ये मैंने पूरी एक काट के रख ली है, ये भी एक छोटी सी कैबेज थी। ये 3 कैरेट है, इसको भी मैंने थिनली स्लाइस काट लिया है। ये 2 कैप्सिकम है, बेल पेपर, शिमला मिर्च, इसको भी मैंने काट के रख लिया है। ये एक चिकन ब्रेस्ट पीस है, इसको भी मैंने थिनली स्लाइस कर लिया है। और ये प्लस ये स्प्रिंग अनियन है, इसका ये वाइट पार्ट और ग्रीन पार्ट दोनों काट के रख लिया है। और इसके साथ ये हमें 3 चीज़ें इसमें डालेंगे। ये सोया सॉस ये 4 to 6 टेबल स्पून डलेगा अपने हिसाब से, सॉल्ट टू टेस्ट। और ये वाइट विनेगर है, ये 2 टेबल से 3-4 टेबल स्पून पड़ेगा, ये हम चख लेंगे। बाकी अगर आप इसमें चाहें तो चिली सॉस भी डाल सकते हैं, लेकिन मुझे स्पाइसी नहीं चाहिए इसलिए मैं इसमें चिली सॉस नहीं डाल रही हूँ। अगर आपको स्पाइसी चाहिए तो आप थोड़ा सा चिली सॉस या क्रश रेड चिली ऐड कर सकते हैं। प्लस हम इसमें थोड़ा सा ऑयल भी लेंगे और इसके साथ ये हम इसमें 2 टेबल स्पून चॉप गार्लिक भी डालेंगे। चलिए आइए हक्का नूडल्स बनाना शुरू करते हैं। ये पैन में हमने 2 टेबल स्पून ऑयल डाल दिया है। अब इसमें ये चॉप गार्लिक डालेंगे। इसको चॉप गार्लिक डाल के इसको सौते करेंगे। साथ ही इसमें ये चिकन ऐड कर देंगे, इसको भी मिक्स करेंगे। अभी हम सबसे पहले इसमें ये स्प्रिंग अनियन का वाइट पार्ट डालेंगे। कैरेट, कैप्सिकम, साथ ही कैबेज भी डाल देंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे। साथ ही इसमें अब ये विनेगर डालेंगे, सोया सॉस, सॉल्ट। अब अच्छे से मिक्स करेंगे। अब ये वेजिटेबल्स अच्छे से मिक्स हो गए हैं और इसमें सोया सॉस और विनेगर भी अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें नूडल्स ऐड कर देंगे।
अच्छे से मिक्स करेंगे। को अच्छे से मिक्स करना है ताकि ये सब सॉस और ये वेजिटेबल सब अच्छे से मिक्स हो जाए। और आपको अगर सोया सॉस कम लगे तो आप और डाल लें, क्योंकि कहीं का सोया सॉस स्ट्रॉन्ग होता है, कहीं का कम होता है, इतना लाइट होता है, तो आप अपने हिसाब से डाल लें। मैंने इसमें ये 1 टेबल स्पून के करीब ये ऑयस्टर सॉस भी ऐड किया। मैं आपको इंग्रेडिएंट्स में बताना भूल गई थी। मैंने ये ऑयस्टर सॉस 1 टेबल स्पून ऐड किया है। अब ये बिल्कुल नूडल्स तैयार हो गए हैं। हम इसका चूल्हा बंद करेंगे और इसको डिश आउट करेंगे। चूल्हा बंद कर दिया है। एक्चुअली ये मैं खाना जो है कनाडा में बना रही हूँ और यहाँ पे ये इलेक्ट्रिक ओवन चूल्हा है, तो वैसा काम स्लो होता है इलेक्ट्रिक में। अब ये तैयार है, मैंने चूल्हा बंद कर दिया है, लेकिन वो हीट अभी भी इसमें आ रही है, तो मैं इसको यहाँ से हटाती हूँ और इसको डिश आउट करती हूँ। डिश आउट करने से पहले ये हम इसमें थोड़ी सी स्प्रिंग अनियन ऐड कर देंगे। अब इसको डिश आउट करेंगे हम। ये हक्का नूडल्स तैयार है। आप लोग इसको ज़रूर ट्राई करिएगा, सबको ज़रूर पसंद आएगा। सिंपल रेसिपी है और पसंद आए तो ज़रूर लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। और अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ डू सब्सक्राइब माई चैनल। कीप वॉचिंग माई वीडियोज़ एंड फॉर फ्यूचर रेसिपीज़ डोंट फॉरगेट टू क्लिक बेल आइकॉन। थैंक यू, बाय।